हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा राज और आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ। दिल्ली एनसीआर में H1N1 का कहर बढ़ रहा है। 1400 पार पहुंचे स्वाइन फ्लू के मामले। स्वाइन फ्लू ने मचाया हाहाकार। दिल्ली में आज 114 नए केस मिले। कुल मामले 1777 तक पहुंच गए हैं। तो अब तक जो है, मैं आज वीडियो शूट कर रहा हूँ 23 तारीख को, 23 अगस्त को। तो अब तक 1777 मामले हैं स्वाइन फ्लू के। तो आज की वीडियो में इस बारे में बात करने वाला हूँ। तो आप लोग मेरा वीडियो को पूरा देखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, क्या है स्वाइन फ्लू, क्यों बढ़ रहे हैं दिल्ली में मामले, स्वाइन फ्लू कैसे फैलता है, इसके लक्षण और इसके बचाव की पूरी जानकारी मैं आज की वीडियो में देने वाला हूँ। आप लोग मेरा वीडियो को पूरा देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम किसी राजनीतिक या आम ब्रेकिंग न्यूज पर बात नहीं करेंगे, बल्कि एक बेहद जरूरी बायोलॉजिकल और पब्लिक हेल्थ इश्यू पर गहराई से चर्चा करेंगे। इन दिनों दिल्ली एनसीआर से एक मेडिकल कंसर्न लगातार सामने आ रहा है। H1N1 वायरस, जिसे आम बोलचाल में स्वाइन फ्लू कहा जाता है। दिल्ली में इसके मामले अब 1700 ये आंकड़े को पार कर चुके हैं और हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने इसके नियंत्रण को लेकर एक उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक भी की है। हमारा फर्ज बनता है कि हम पैनिक फैलाने के बजाय इस वायरस के पीछे के साइंस, इसके फैलने के तरीके, मेडिकल टर्म और बचाव को साइंटिफिक तरीके से समझें। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि H1N1 क्या है, यह कैसे म्यूटेट होता है, इसके लक्षण क्या हैं और एक जागरूक नागरिक के तौर पर हमें क्या समझना चाहिए। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले यह समझते हैं कि H1N1 असल में है क्या। बायोलॉजी के दृष्टिकोण से H1N1 इन्फ्लुएंजा ए वायरस का एक स्ट्रेन है। इसका नाम इसके दो मुख्य प्रोटीन पर रखा गया है। देखिए, एच यानी हेमाग्लूटिनिन, हेमाग्लूटिनिन जो वायरस को होस्ट सेल से जुड़ने में मदद करता है। दूसरा है एन, न्यूरामिनिडास, जो नए बने वायरस को सेल से बाहर निकलने में मदद करता है। तो ये इसमें दो तरह के आपके प्रोटीन जो होते हैं, इनसे ये वायरस जो बनता है। इतिहास की बात करें तो 2009 में यह वायरस एक वैश्विक महामारी के रूप में सामने आया था, जो मूल रूप से सुअर से इंसानों में आया था, इसलिए इसे स्वाइन फ्लू कहा गया। लेकिन आज के समय में यह एक सामान्य मानव इन्फ्लुएंजा की तरह ही एक से दूसरे इंसान में फैलता है। दिल्ली और इसके आसपास के इलाकों यानी एनसीआर में इस वक्त इसके 1700 से ज्यादा मामले दर्ज किए जा चुके हैं। मौसम में बदलाव, उमस भरा वातावरण और तापमान में उतार चढ़ाव इस तरह के रेस्पिरेटरी वायरसों के पनपने और फैलने के लिए सबसे अनुकूल स्थिति बनाते हैं। यही कारण है कि इस सीजन में मामले अचानक से बढ़ जाते हैं। किसी भी महामारी या मौसमी बीमारी से निपटने के लिए रिएक्टिव होने से ज्यादा प्रिवेंटिव यानी इसका जो है बचाव होना जरूरी होता है। आइए अब मेडिकल साइंस की नज़र से देखते हैं कि H1N1 हमारे शरीर पर कैसे असर डालता है और इसके लक्षण क्या है। यह एक रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, यानी यह हमारी सांस की नली और फेफड़ों को प्रभावित करता है। इसके मुख्य लक्षण, देखिए इसके मुख्य लक्षण क्या है। अचानक तेज बुखार आना, शरीर में तेज दर्द और मस्कुलर फटीग, सूजी खांसी सूखी खांसी और गले में खराश, सिर दर्द और ठंड लगना। तो ये इसके कुछ लक्षण हैं कि आप समझ सकते हैं। अचानक तेज बुखार आना, शरीर में तेज दर्द और मस्कुलर फटीग, सूखी खांसी और गले में खराश,
सिर दर्द और ठंड लगना। अक्सर लोग साधारण सर्दी जुकाम और H1N1 में फर्क नहीं कर पाते। साधारण जुकाम धीरे धीरे शुरू होता है और कुछ दिनों में ठीक हो जाता है, जबकि स्वाइन फ्लू या इन्फ्लुएंजा के लक्षण बहुत अचानक और तीव्र गति से आते हैं। यदि किसी को सांस लेने में कठिनाई या सीने में लगातार जकड़न महसूस हो, तो यह इस बात का संकेत है कि वायरस ने लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी फेफड़ों को प्रभावित करना शुरू कर दिया है। ऐसे में मेडिकल सुपरविजन अनिवार्य हो जाता है। इम्यूनोलॉजी के दृष्टिकोण से हर व्यक्ति का शरीर वायरस से अलग तरह से रिएक्ट करता है। कुछ विशेष वर्ग के लोगों में संक्रमण का जोखिम बहुत अधिक होता है। जैसे देखिए, कमजोर इम्यूनिटी वाले बुजुर्ग, विकासशील प्रतिरक्षा प्रणाली वाले छोटे बच्चे, गर्भवती महिलाएं जिन्हें पहले से डायबिटीज, क्रोनिक अस्थमा या हृदय से जुड़ी बीमारियां हैं। ये कुछ लोग हैं, इनमें ये जो है काफी ज्यादा असर कर सकता है। कमजोर इम्यूनिटी वाले बुजुर्ग, विकासशील प्रतिरक्षा प्रणाली वाले छोटे बच्चे, गर्भवती महिलाएं और जिन्हें पहले से डायबिटीज, क्रोनिक अस्थमा या हृदय से जुड़ी यानी हृदय से जुड़ी बीमारियां हैं। इन समूहों में वायरस फेफड़ों तक जल्दी पहुंच सकता है और कॉम्प्लिकेशन पैदा कर सकता है। इसलिए मेडिकल साइंस हमेशा इन प्रिवेंटिव ग्रुप को सबसे पहले वैक्सीनेटेड या आइसोलेटेड रहने की सलाह देता है। किसी भी वायरल आउटब्रेक से निपटने का सबसे बेहतरीन फॉर्मूला है चेन ऑफ ट्रांसमिशन को तोड़ना। इसके लिए कुछ वैज्ञानिक और व्यावहारिक उपाय अपनाए जाने चाहिए, जैसे हाइजीन, साबुन से नियमित हाथ धोना, क्योंकि वायरस हाथों के जरिए मुंह या नाक तक पहुंच सकता है। नंबर दूसरा, रेस्पिरेटरी एथिक्स, खांसते या छींकते समय मुंह को कवर करना ताकि एरोसोल ड्रॉपलेट हवा में न फैलें। नंबर तीन, सेल्फ मेडिकेशन से बचें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी एंटीबायोटिक या एंटीवायरल दवा न लें, क्योंकि इससे ड्रग रेजिस्टेंस का खतरा बढ़ जाता है। दिल्ली एनसीआर में बढ़ रहे आंकड़े हमें यह सिखाते हैं कि पर्यावरण और मौसम के बदलाव के साथ हमें अपनी हेल्थ और हाइजीन को लेकर हमेशा अवेयर रहना चाहिए। यह डरने का नहीं बल्कि बायोलॉजिकल अवेयरनेस बढ़ाने का समय है। उम्मीद है कि आज का यह वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा। इस वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। वीडियो को लाइक करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें, ताकि वे भी इस साइंटिफिक फैक्ट को समझ सकें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।